हाय फ्रेंड्स, यह फेविनो का वेपोराइज़र है जो 4 वे एक्शन है इसके। ठीक है, ये देख लीजिए। रिलीव्स ब्लॉक नोज, हेडेक, कफ एंड कोल्ड, रिफ्रेशेस, रिलैक्स एंड इम्प्रूव योर थ्रेटनेस, क्लीनिंग्स फेशियल स्किन, हेल्प स्किन ग्लो, सूथेस स्टेन्ड मसल्स, स्टफ जॉइंट्स। तो ये 4 वे से काम करता है, बहुत ही अच्छा वेपोराइज़र है। तो मैंने काफ़ी देर से इसको यूज़ करता हूँ, सर्दियों में बहुत अच्छा रहता है। अगर आप फेस वगैरह को सिंपली क्लीन करना चाहते हो तो इसको यूज़ कर सकते हो, इसके वेपोराइज़र को। और ये इसका पूरा जार है और यहाँ पे इन्होंने वाटर लेवल दिया हुआ है मैक्सिमम। इससे ज़्यादा पानी नहीं, उससे कम ही रखें पानी को, क्योंकि ज़्यादा रखने के बाद ये यहाँ से जब हीट वेपराइज होके आती है तो साथ में पानी भी स्प्रेड होता है, तो फिर वो काफ़ी हॉट वाटर होता है। इट इज़ डेंजरस फॉर स्किन। तो उस मैक्सिमम लेवल से नीचे ही रखें। और ये इसके अंदर इसका यूनिट है जो पूरा, इसमें ये जो एक ग्लास टाइप है, इसके अंदर पानी जो होता है इसको बहुत फास्ट एक्शन में लेता है। विद इन सेकेंड्स पानी वेपोराइज होना शुरू हो जाता है। तो आप देख सकते हो, काफ़ी यूजेबल प्रोडक्ट है। थैंक यू।